बॉलीवुड क्रंच। आज शुरुआत करेंगे अभय देओल से, जो अपनी फिल्म नानू की जानू की प्रमोशन में लगे हुए हैं। हमने अभय के साथ ही स्पॉट किया प्रतर लेखा को भी। बॉलीवुड सेलेब्स ने अटेंड किया GQ स्टाइल अवार्ड्स, जहां स्टाइलिश अंदाज में पहुंचे आलिया भट्ट, शाहिद कपूर एंड मेनी मोर। जोया फ्रोज ने गोल्चा ज्वेल्स के एक्सक्लूसिव डिजाइन क्राउन को किया अनवेल। वी आर हियर एट द मॉडल फ्यूजन लियोज मिस इंडिया, एंड आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी स्पेशल Miss India definitely has a very special place in my heart, because it was a dream from many, many years. And you know, once you dream of something and you achieve it, it's a different feeling altogether. And whenever I come to such events, I get very, very nostalgic. And I think it's a very good platform for all these beautiful young women. And they're being trained by amazing Mr. Lovell. And I think they're getting a good training, a good platform. And finally, the one winner will get to wear the crown of Miss India. Malaika Sheravat lot aaye hain apne watan, humne unhe airport par kiya spot aur Malaika se ki baat. 4 mahine ho gaye main nice se mili, nice ki awaaz suni. I'm so happy to be back. Amchi Mumbai, Mumbai meri jaan, it's home. To kitna miss kiya Mumbai ko? Bahut zyada, par Mumbai se bhi zyada maine Ranshir ko miss kiya. विजय कुमार की बुक देश साहब को किया गया अनवेल उन्हीं की फैमिली मेंबर्स के द्वारा, जहां पहुंचे कई स्टार्स और देश साहब को किया गया याद। अब बात करते हैं बॉम्बे टाइम्स फैशन वीक की, जहां स्टार्स फैशनेबल अंदाज में जलवे बिखेरते नजर आए। कृति खरबंदा ने रैंप वॉक किया फॉर सुमीक्षा गोयनका। सुनते हैं कृति से कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा और उनका फेवरेट आउटफिट क्या है। बॉम्बे टाइम्स हो गया, बैंगलोर टाइम्स हो गया, दिल्ली टाइम्स हो गया, दीज आर considered to be probably the biggest entertainment newspapers, and this is something I've grown up watching, grown up reading. It's so good to be a part of it. You feel relevant, you feel wanted, and you feel really special, and they make sure that you feel special. Ever since I've come here, sirf walk karne ki baat nahi hai, main dopahar se aayi hui, chahe aap taiyar ho rahe ho, aapko itna pyar se dhyan rakhte hain ki aapka man karta hai ki aap dobara idhar aao. So I'm really, really grateful to everyone in the Bombay Times team, everyone at Myriad, everyone who's organized the event, for a very simple reason that they made me feel very special today. Tamil Nadu is sitting at home in pajamas in an air-conditioned room. But apart from that, I think mujhe jo sabse zyada pasand hai, I love wearing summer dresses, soft florals, flowy fabrics, very comfortable. But at the same time, मैं हमेशा strappy चाहे पहनूँ, लेकिन मैं ऊपर एक layer पतली मलमल की jacket हो गई, georgette की jacket हो गई, just to protect my skin. So that is something that I really do. मंजरी फर्निस, रीना ठाकुर और पूनम सोनी के कलेक्शन के लिए बनी शो स्टॉपर, जिनसे शो के बारे में हमने की बात। मुझे बहुत मजा आया, because I walked today for Reena Dhaka and Poonam Soni, and I just love both their styles, and them collaborating together is beautiful. Because first of all, it's all white. It's very simple, classy, elegant, and very ethereal. It's that feel. Plus, Poonam's jewelry is just adding so much of royalness to the outfit. So I loved walking the ramp of both of them today. हिट स्टोरी 4 में धूम मचाने के बाद उर्वशी रौतेला बॉम्बे टाइम्स फैशन वीक में शो स्टॉपर बनी फॉर तनुश्री भियानी। तो अभी जो मैंने वॉक किया एज अ शो स्टॉपर, इट वॉज फॉर अ ब्रांड कॉल्ड चेरिस। इट्स अ शू ब्रांड एंड अ हैंडबैग ब्रांड। तो बेस्ट न्यूज़ यही है कि काफ़ी ट्रेंडी कलेक्शन है इनका, स्प्रिंग समर कलेक्शन का, तो आप ट्राई करना ना भूलिए। आज के थीम काफ़ी यंग, फ्रेश और बहुत ही फन, ग्लैमरस और ट्रेंडी थीम थी। हॉट स्टार अंगद बेदी वॉक्ड ऑन द रैंप फॉर नरेंद्र कुमार। इट वाज इट्स अ वेरी यूनिक एक्सपीरियंस, बिकॉज व्हेनेवर यू सी फैशन शोज, देयर आर मॉडल्स वॉकिंग स्ट्रेट अप, यू नो द क्लोथ्स आर ऑब्वियसली इन फोकस, बट देन देयर पर्सनालिटीज डोंट रियली कम आउट। बट हियर इट वाज अ डिफरेंट शो, इट वाज मोर अबाउट हैविंग फन, it's about bringing the disco feel back, it was about the music, it's about how you feel the music, you feel the outfit, and it's about your own personality coming out. So it was beautiful. Anita Hansandani apne husband Rohit ke sath Asif Merchant ke liye chali ramper aur saath diya Palusha D'Souza ne. We were walking for Hora and Asif, and we really enjoyed, you know, when you're looking pretty, when you're holding pretty bags, to maza hi kuch aur hai. It was we were walking after very, very, I think after 4-5 years on stage together, so we really enjoyed.
Yeah, I am very, very close to Parimal, who is a part of Aura, and his association with me goes like many, many years, and he collaborating with Asif Merchant is another, you know, feather in his cap. So brilliant work. हमें तो बहुत मजा आया. हमें जाने का मन ही नहीं कर रहा था. तो अनीता ने अपने sweet time लिया था. Big Boss के बाद अब विनाप्शा सोनेवाला चली ramp पर for Pinky and Shishan. Kiara Advani बनी show stopper for Subhika. सुनते हैं कैसा रहा Kiara का experience. बहुत मजा आया, especially क्योंकि Subhika के साथ. For me it's very special when I walk for Subhika. या जब भी मैं उनके कपड़े पहनती हूँ, I feel मैं उनके लिए हमेशा, I better always be your muse. Yeah, she is. But I genuinely feel there's a special bond here, क्योंकि जो भी वो बनाती है ऐसा लगता है वो बस मेरे लिए ही बनाया गया है. It's very unique. और ऐसे ऐसे तो मैंने कभी कभी किसी इंडियन आउटफिट पे नहीं देखा जिसपे रिबन्स भी है, रिबन्स भी है, मेटालिक्स भी है. कैमराज के लिए मैं एक बार ज़ूम कर लेती हूँ. बट ट्रूली ट्रूली अ गिफ्टेड डिज़ाइनर, वेरी टैलेंटेड. क्यूट यमी गौतम बनी शो स्टॉपर फॉर नितीश. जानते हैं यमी का एक्सपीरियंस रैंप पर कैसा रहा. बहुत अच्छा रहा. आई डोंट नो, शायद अगर आप अंदर थे कि नहीं, बट सब थे. हाउ वाज इट? ग्रेट. सो दे से ग्रेट, सो इट मस्ट बी ग्रेट. एंड आई थिंक ऑल थैंक्स टू बॉम्ब टाइम्स एंड कल्की. आई थिंक दे हैव डन अ फैंटास्टिक जॉब विद देयर कलेक्शन. और जब किसी भी अटायर में अगर आप कंफर्टेबल हो, आपको अच्छा फील हो रहा हो, तो वो ही रिफ्लेक्ट करेगा I think on stage, and that's exactly what happened. So I absolutely enjoyed the experience. Karishma Tanna ne kiya ramp walk for Akriti. Let's hear it from Karishma. That's how she feels in Akriti's outfit. मुझे तो बहुत अच्छा लगा टू वॉक फॉर आकृति. यू नो उनका जो लेबल है वो फ्लर्टिशियस है और मैंने बिल्कुल वही किया स्टेज पर. आई वाज फ्लर्टिंग विद द कैमरा, आई वाज फ्लर्टिंग विद द क्राउड. एंड द बेस्ट थिंग अबाउट हर लेबल एंड हर कलेक्शन इज कि बहुत ही कंफर्टेबल कपड़े हैं. मतलब कुछ नई टैकिंग नहीं है, कुछ पिनिंग नहीं है. इट्स जस्ट वेरी कंफर्टेबल. और मेरे लिए अगर मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कंफर्टेबल हूँ, तो आई कैन वॉक द रैंप वेरी नाइस. राहुल भट्ट की अपकमिंग मूवी दास देव का हुआ गाना शूट, जो कि एक प्रमोशनल गाना है और जिसमें ऋचा चड्ढा भी शूट करने वाली है. हमने ऋचा से बात की, सुनते हैं कैसा है ये गाना. एक प्रमोशनल टाइप का सॉन्ग शूट कर रहे हैं और राहुल है और मैं हूँ और जो सिंगर है आर्को वो भी है सॉन्ग में और फिरोज इज कोरियोग्राफिंग इट. एंड अब प्रमोशन शुरू होगा बिकॉज हर फिल्म का आई थिंक एक टाइम पीरियड होना चाहिए. आपको याद हो तो फुकरे भी हमने सिर्फ प्रॉपरली 21 डेज प्रमोट की थी. 20 मतलब महीने से कम प्रमोट की थी, 23 डेज प्रमोट की थी. तो आजकल इन द डिजिटल मीडियम चीज़ें इतनी जल्दी बदलती हैं कि उसके हिसाब से कितनी पब्लिसिटी करनी चाहिए उसकी साइकिल डिपेंड करती है. राहुल भट्ट ने भी बताया कि कैसी चल रही है दास देव की तैयारी. इस सॉन्ग का नाम है रंगदारी और इट्स प्रमोशनल वीडियो फॉर दास देव. और इसमें ऋचा और मैं फीचर करेंगे और साथ में अर्को जो म्यूज़िक डायरेक्टर है, अर्को प्रभु मुखर्जी वो भी हैं, और फिरोज़ जो कोरियोग्राफर हैं वो काफ़ी अच्छा वीडियो डायरेक्ट करते हैं, वो डायरेक्ट कर रहे हैं. और काफ़ी बड़ा सेट बनाया है. और जनरली जो होता है सुधीर जी की फिल्मों में कोई प्रमोशनल ऐसा कुछ होता नहीं है. यू नो हाउ सुधीर फिल्म्स आर वेरी रियलिस्टिक एंड लेकिन इस बार क्योंकि फिल्म भी थोड़ी सी कमर्शियल है तो हम लोगों ने सोचा कि ये जो गाना पर्टिकुलरली रंगदारी है इसके लिए एक वीडियो ज़रूर बनता है. सो दैट्स व्हाई वी आर हियर. जब राहुल से पूछा गया कि उन्हें नई जनरेशन का देवदास बनकर कैसा लग रहा है, तो सुनिए राहुल ने क्या कहा. भाई आका जाना चाहिए, ये तो अच्छी बात है. इतने ग्रेट एक्टर्स ने ये रोल किया है. अगर तुझे एक्टर ने किया होता तो मैं घबरा जाता यार, क्या आंक रहे हो मुझे किन से. तो अच्छी बात है, मैं बहुत खुश हूँ कि ऐसे ग्रेट एक्टर्स के साथ मुझे आका जाएगा. मगर मैं उनको प्रणाम करता हूँ और मैं उन सब एक्टरों को अपना गुरु मानता हूँ और ये भी कहता हूँ कि ऐसी एक्टिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन फिर भी मैंने पूरी कोशिश की है. इरफान खान की अपकमिंग फिल्म ब्लैकमेल की हुई स्पेशल स्क्रीनिंग, जहां पहुंचे सुधीर मिश्रा, आशुतोष गोवारिकर एंड मेनी मोर. अब करते हैं बाय बाय, पर आप कहीं मत जाएगा. बॉलीवुड इंडस्ट्री की और हॉट खबरों के लिए आप सब्सक्राइब करिए बॉलीवुड क्रंच.